नमस्कार दोस्तों, मैं अजय अपने चैनल फूड जंक्शन पे आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। आज मैं आप लोगों को मैक्रोनी की रेसिपी बताने जा रहा हूं जो कि बहुत ही यम्मी एंड टेस्टी होती है। ये सभी लोगों को बहुत पसंद आता है। तो आइए अब हम लोग मैक्रोनी की रेसिपी बनाते हैं। फ्रेंड्स, मैक्रोनी बनाने के लिए मैंने 150 ग्राम मैक्रोनी ली है और एक भगोने में मैंने लगभग 1 लीटर पानी गर्म करने रख दिया था। अब ये मैक्रोनी इसमें मैं उबलने के लिए डाल दूंगा और इसमें लगभग 1 चम्मच नमक, 1 चम्मच घी डाल दूंगा, जिससे ये अलग हो जाएंगी सारी की सारी। और इनको मैं अच्छी तरह से मिक्स कर दूंगा। अब इसको मैं बंद हो करके लगभग 10 मिनट तक उबलने दूंगा, जब तक ये पक नहीं जाती। फ्रेंड्स, इसको बीच में 1-2 बार खोल के देख लेंगे और हिला देंगे, नहीं तो चांसेस हैं कि ये आपके भगोने में नीचे चिपक जाएंगे। इसको ऐसे करके हिला देंगे और चेक करते रहेंगे कि ये पकी है कि नहीं पकी। अभी ये नहीं पकी है। फ्रेंड्स, अब 10 मिनट हो गए हैं। इसको मैं खोल के चेक कर लेता हूँ कि अब रेडी है कि नहीं है। इसके लिए मैं एक मैक्रोनी को एक चम्मच में निकालूंगा और फोर्क की मदद से देखूंगा। ये देखिए आप, ये कट रही है, मतलब ये बन के रेडी है। और ये फूल के भी जस्ट डबल हो गई है। तो मैं अब इसका पानी निकाल लेता हूँ। अब इसको मैं एक तरफ कर देता हूँ, दूसरी तरफ कढ़ाई लेता हूँ। कढ़ाई को गर्म होने देंगे और इसमें मैं 2 चम्मच घी डाल देता हूँ। अगर आप चाहें तो ऑयल भी डाल सकते हैं, बट घी डालने से टेस्ट अच्छा आता है। घी गर्म होता है। ये देखिए, मैक्रोनी जो मैंने उबाली है, इसमें 1 चम्मच जो मैंने घी डाला था, इसके कारण एक मैक्रोनी अलग है और फूल के काफ़ी अच्छी रेडी है। अब ऑयल गर्म हो गया है। इसमें मैं आधा चम्मच जीरा एंड लगभग 1 इंच बारीक कटी हुई अदरक डाल दूंगा। मैंने एक प्याज काटा था, आप लोग देख सकते हैं मैंने कितना बारीक प्याज काटा है। इसी तरह से आप एक मीडियम साइज़ का प्याज काट लेंगे बारीक। अब इसको मैंने इसमें डाल दिया है। अब ये देखिए प्याज भुन गया है। तो इसमें मैं आधा चम्मच धनिया, आधा चम्मच हल्दी, 1 चम्मच मैगी मसाला लिया है। ये किसी भी शॉप में आपको ईजिली अवेलेबल हो जाएगा। इसकी जगह आप चाट मसाला भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एंड काली मिर्च पाउडर आधा चम्मच। काली मिर्च पाउडर डालने से काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। एंड 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अब मैंने एक टमाटर काटा था बारीक, उसको इसमें डाल देंगे। एंड एक शिमला मिर्च, छोटी शिमला मिर्च बारीक बारीक काटी थी, आप लोग देख सकते हैं।
कितनी बारीक कटी हुई है, ये देखिए। इस तरह से आप बारीक काट लेंगे। आप शिमला मिर्च नहीं भी डालेंगे तब भी चलेगा। आप इसमें नमक स्वाद अनुसार, आप लोग याद रखिएगा कि मैक्रोनी को उबालते वक्त मैंने उसमें नमक डाला था, तो आप उसी हिसाब से इसमें नमक डालिएगा। अब मैं इसको सबको अच्छे से मिक्स करके मीडियम फ्लेम में 3 से 4 मिनट के लिए पकने दूंगा, जब तक इसमें से ऑयल अलग नहीं हो जाता है। फ्रेंड्स, अब ये देखिए, ये पक के रेडी है। ये देखिए, अब ये कढ़ाई पे चिपक नहीं रहा है, इसका मतलब ये रेडी है। इसको मैं थोड़ी अच्छी तरह से प्रेस कर दूंगा। अब जो मैंने मैक्रोनी उबाली थी, ये मैं इसमें सारी डाल दूंगा। ये देखिए फ्रेंड्स, ये एक एक मैक्रोनी अलग है। और ये देखिए, आप जब मैंने उबालने रखी थी तब आप लोगों ने देखा होगा कि ये जस्ट इसकी हाफ थी, और अब ये बिल्कुल इसकी जस्ट डबल हो गई है। आप लोग देख सकते हैं कितना अच्छा इसमें टेस्ट आ रहा है, कलर आ रहा है। ये बहुत ही यम्मी बन के रेडी होगी। अब इसमें मैं लगभग 3 से 4 चम्मच टमाटो सॉस डाल दूंगा। टमाटो सॉस डालने से बच्चों को ये बहुत ही यम्मी लगती है, टेस्टी लगती है, क्योंकि इसमें टमाटो सॉस का टेस्ट आ जाता है। देखिए फ्रेंड्स, ये सारी मैक्रोनी एक एक अलग है। फ्रेंड्स, आप लोग सोच रहे होंगे कि मैंने मैक्रोनी का पानी फेंका क्यों नहीं था, उबाला का, क्योंकि इसको मैं इस्तेमाल करूंगा। अब इसमें मैं लगभग आधा कप पानी डाल दूंगा। इस पानी को डालने से भी इसमें काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है, जो कि अब मैं इसको पकाने के लिए जो इस्तेमाल करूंगा, जो जिससे मसाला इसके अंदर तक चले जाए मैक्रोनी के। आप लोग देख सकते हैं। अब मैं इसको बंद कर दूंगा और मीडियम फ्लेम में 3 से 4 मिनट तक पकने दूंगा, जिससे कि सारे मसाला का टेस्ट मैक्रोनी के अंदर चला जाए। फ्रेंड्स, अब 5 मिनट हो गए हैं और देखिए, ये बनकर अब बिल्कुल रेडी है। अब मैं इस गैस को बंद कर दूंगा और इसमें कुछ पत्ते मैं डाल दूंगा धनिया के, और इसको अच्छी तरह से एक बार दोबारा से मिक्स कर दूंगा। और अब मैं इसको एक सर्विंग बाउल में निकालूंगा, सर्विंग प्लेट में। फ्रेंड्स, अब ये सर्व करने के लिए रेडी है। एक मैं ज़रा टेस्ट करके देखता हूँ कि कैसी बनी है। फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हैं। वाह, बहुत ही टेस्टी और यमी है। ये सभी लोगों को बहुत पसंद आएगी। आप इसको उबालते वक्त एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, जब आप उबालने रखेंगे तो इसमें 1 चम्मच घी या ऑयल ज़रूर डाल दीजिएगा, जिससे ये चिपकेंगी नहीं और अलग अलग रहेंगी। अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड कमेंट जरूर कीजिएगा। जल्द ही मैं नई रेसिपी के साथ फिर से उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए थैंक यू।